वेलकम बैक जी। टाइपिंग टेस्ट हमारा जारी है। इस सेक्शन के अंदर हम अब दावत देंगे स्टूडेंट मोहम्मद सुहेल खालिद वालिद मोहम्मद खालिद। सुहेल खालिद जी, सुहेल खालिद आ जाए। शाबाश, आ जाएं आ जाएं आ जाएं बेटा, आ जाएं। आज टेस्ट है तो आज जो है वो पता चलेगा कि आपकी तैयारी क्या है, आपने कुछ किया है या आपने जो है वो अभी तक कुछ नहीं किया। अच्छा, तैयारी है बेटा आपकी? रेडी हैं? होम रो का टेस्ट है जी। अच्छा, टेस्ट से पहले बेटा एक सवाल पूछ लूँ छोटा सा आपसे। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि माउस का बटन 3 दफ़ा दबाने से क्या होता है? तेज 3 दफ़ा, 2 दफ़ा तो अक्सर करते हैं, 3 दफ़ा करें तो क्या होता है? इसको ट्राई क्लिक फंक्शन कहा जाता है। अच्छा, और इसे पैराग्राफ को सिलेक्ट वगैरह किया जाता है। वेरी गुड, शाबाश सुहेल, वेरी गुड, शाबाश। ठीक है, फिर अगर आप रेडी हैं तो आ जाएं। अब आपकी जो है वो टाइपिंग चेक करते हैं कि आपकी टाइपिंग का क्या जो है वो मेयार बना है हफ्ते भर के अंदर। शाबाश, स्टार्ट करें जी। विकास आ गए, बिल्कुल ठीक है। सुहेल आपका स्कोर जो है इतना अच्छा नहीं रहा, पहले तो इतना अच्छा नहीं रहा। अब जो है वो देखते हैं ये क्या आपने कुछ इम्प्रूव किया है या नहीं किया अभी तक। डेट है आज 29/11/2021, दिन है आज सोमवार का। मैं यहाँ डेट डाल ही देता हूँ 29/11/2021, क्योंकि डेट डालना आप भूल गए हैं कॉपी पर। सुहेल ने लॉन्ग पैराग्राफ सेलेक्ट किया है। यस, लॉन्ग पे। अगली दफ़ा हो सकता है कि एक्स्ट्रा लॉन्ग पे लिखवाया जाए, लिहाजा ये अभी भी जो है वो इतनी मुश्किल नहीं है मेरे नज़दीक तो। ऐसे सुहेल खालिद की हो गई है। जी बच्चों, आपके भी टेस्ट होंगे इसके बाद, दोनों रेडी हैं? कंप्यूटर खाली नहीं है अभी? चलें बेटा, रेडी का मुझे नहीं पता कि आप रेडी हैं या नहीं, लेकिन आपको रेडी होना चाहिए। कीबोर्ड छोड़ दें, मोबाइल कुछ देर के लिए छोड़ दें और अपने कंप्यूटर्स पे जाके टाइपिंग करें। टेस्ट देना ही पड़ेगा आप लोगों को, इन्हें जाने दें जी। चाहे वो वारिस जाएँ बेटा जाएँ, टेस्ट दें जाएँ, कोई बहाना नहीं चलेगा। टेस्ट का डे है, आप लोगों को बताया गया है कि आज टेस्ट लिया जाएगा, कोई बहाना नहीं है। सॉरी, चले जाएं। नो बेटा, होम रो का ही टेस्ट होगा होम रो के अलावा नहीं। ये सबसे आसान टेस्ट है। यस, हाँ ले लें। ध्यान से बेटा, ध्यान से। हाँ जी, आया स्कोर? सुहेल क्या बना बेटा? 24-24। तो गलतियाँ कितनी की हैं आपने? यार जाने दो यार सुहेल, बड़ी उम्मीद थी आपसे, आप तो जो है वो टस से बस नहीं हुए पूरे हफ्ते के अंदर। यही इतना की स्कोर आपका जो है वो पीछे नज़र आ रहा है मुझे। आपने तो 30 का हिस्सा भी अभी तक अबूर नहीं किया, अफसोस वाली बात है। 24 वर्ड पर टाइम देना चाहिए था यार। ये कौन सा कोई इतना मुश्किल जो है वो इसमें प्रोसेस था। ठीक है, लॉक हो गया। ठीक है, चले जाएं सुहेल बेटा।